ये देखो, अरे ये क्या, अरे जंगली जानवर ने देखो पुलिस की कार पर कब्जा कर लिया है। अरे ये जंगली जानवर तो देखो कहीं जंगल में से आ गए हैं बच्चों। हाँ ये देखो, और ये देखो ये क्या, स्पाइडरमैन और सुपरमैन। अरे चलो चलो जल्दी से पुलिस की मदद करो। अरे पुलिस की गाड़ी पर कहीं से जंगली जानवर आ गए हैं, चलो। अरे डिस्क्यूं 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 डिस्क्यूं, घेर दो। अरे ये देखो, हमारे सुपरमैन ने देखो गाड़ी का कब्जा छुड़ा लिया है और सभी जंगली जानवरों को अपने आतंक मचा दिया है इन्होंने तो। अरे बच्चों, अरे देखो ये कितना आतंक मचाने वाला सुपरमैन। अरे ये देखो स्पाइडरमैन इसका दोस्त। अरे चलो चलो स्पाइडरमैन अपनी गाड़ी के ऊपर बैठ जाओ आकर। ओहो हो, अरे ये क्या, अरे तुम क्या गाड़ी के ऊपर नहीं बैठोगे? चलो कोई नहीं, इस पर लेट जाओ। अरे चलो चलो हम गाड़ी लेकर भाग जाते हैं यहाँ से। अरे बच्चों ये देखो, अरे ये क्या, अरे ये क्या देखो बच्चों, अरे ये देखो बैल वाले ने तो देखो क्या कर दिया। अरे ये देखो ट्राली के टायर खोलकर बैल को दे दिए है। अब बैल मस्ती करते हुए फिर घूम रहा है। अरे डुम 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 डुम, रुक जाओ। अरे ये देखो बच्चों कितने बड़े बड़े टायर बैल के पास। अरे ये देखो बच्चों ये आ गया जेसीबी के पास। अरे आज की कहानी में बहुत मजा आ रहा है बच्चों। और ये देखो हमारी जेसीबी ने बकेट से इस ऑटो रिक्शा को कैसे उठा रखा है। अरे ये क्या कर दिया। ये देखो बच्चों कितने अच्छे अच्छे खिलौने हैं हमारे पास। अरे आज तो बहुत मजा आ रहा है। अरे रुक जाओ, नीचे हो जाओ और यहाँ पे खड़े हो जाओ आराम से। अभी मैं जेसीबी को चला कर लेता हूँ। बुम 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 बुम। अरे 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 कहाँ पे चली गई। अरे ये देखो बच्चों, हमारे पास आज देखो बिल्ली गाड़ी भी आई हुई है अपनी गाड़ी लेकर। और ये देखो इसके पास कितना अच्छा बेबी, प्यारा बेबी बैठा हुआ है। और ये देखो, अरे आ जाओ आ जाओ। अरे देखो हमारा बैल भी आ गया इनके पीछे पीछे। ये देखो कितने बड़े बड़े टायर। तो देखो बहुत मजा आ रहा है बच्चों। और देखो बच्चों, अरे गैया देखो हेलीकॉप्टर के ऊपर कैसे चढ़कर बैठी हुई है। और ये देखो डोरीमोन ढोलक वाला हमारा। अरे ये बहुत प्यारा प्यारा ढोलक, ढोलक बजा रहा है। अरे डम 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 डम। अरे गैया तुम नीचे उतर जाओ। और हमारा कॉप्टर, कॉप्टर नहीं बच्चों, सॉरी सॉरी, ये तो हेलीकॉप्टर है। अरे ये देखो रेलगाड़ी इसके पास। अरे आप कौन सी रेलगाड़ी में बैठना चाहोगे, रेलगाड़ी में या इस हेलीकॉप्टर में? चलो बच्चे जल्दी से बताओ। अरे मैं तुमको हेलीकॉप्टर की सैर करा कर लाता हूँ। ये देखो कितना मजा आ रहा है बच्चों, आज बहुत बहुत मजा आ रहा है। अरे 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 गाड़ी वाले भैया कहाँ पर ले जा रहे हो हमारी सुपर कार, नीचे उतारो। अरे ये देखो बच्चों, ये देखो कितने सारे जंगली जानवर मिल गए हमें रास्ते में। और ये देखो सुपरमैन भी इनके साथ पड़ा हुआ है। अरे चलो चलो हमारी गाड़ी को नीचे उतारो, नीचे उतारो, चलो चलो। ओ वाह बहुत मजा आ रहा है, हमारी गाड़ी चलने लगी है बच्चों। अरे बच्चों ये देखो हमारी गाड़ी कहाँ पे जा रही है। अरे ये तो बहुत अच्छी अच्छी गाड़ी है बच्चों, बहुत मजा आ रहा है। ये देखो कैसे कैसे डुम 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 करके चल रही है। अरे ये इस साइड कहाँ पे जा रही है। अरे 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 अरे, ये देखो ये देखो ये तो छोटी कार है। अरे अरे पो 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 पापा पापा, चलो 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 चलो, भाग जाओ भाग जाओ भाग जाओ। अरे पुलिस गाड़ी के पास आ गई है। अरे चलो मैं तुमको देखो बहुत अच्छे अच्छे खिलौने दिखाने वाला हूँ। ये देखो बच्चों कितने अच्छे अच्छे खिलौने हैं। ओहो हो, अरे रुक जाओ रुक जाओ, अरे रुक जाओ भैया। ला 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 ला, ये देखो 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 देखो, अरे देखो। अरे ये क्या, हमारी ट्रॉली के टायर कौन ले गया। अरे हम बहुत उदास हो गए हैं बच्चों, ये देखो हमारा रेड ट्रैक्टर कितना उदास हो गया है। इसकी ट्रॉली के टायर तो बैल निकाल कर ले गया। अरे ये क्या किया। अरे चलो चलो कोई बात नहीं, हम ऐसी अपनी ट्रॉली को ले जाएंगे और फिर बाद में इसको ढूंढ कर लाएंगे। अरे देखो बच्चों कैसे ट्रॉली को बिना टायर के ले गया ट्रैक्टर हमारा। ओके।